हाँ जी, वेलकम। फिर से हम एक बार आपके सामने हाजिर हैं पर्सपेक्टिव ड्राइंग लेकर के। इस समय मैं आपको 1 पॉइंट पर्सपेक्टिव कराने जा रहा हूँ बर्ड आई व्यू और वार्म आई व्यू से। तो आइए स्टार्ट करते हैं। बर्ड आई व्यू सबसे पहले ले रहे हैं हम। यहाँ पर करके दिखाऊंगा मैं आपको। बिल्डिंग्स का सीन है। बिल्डिंग्स को एकदम टॉप से अगर देखेंगे बर्ड की नज़र से तो वो कैसे दिखेगी, और एकदम नीचे से वार्म की नज़र से देखेंगे आप तो वो कैसी नज़र आएगी। आइए करके देखेंगे हम इसे। इसके लिए एकदम सेंटर में, इस शीट के बिल्कुल सेंटर में यहाँ पर आप एक रेक्टेंगल शेप बनाएंगे कि जैसे ये गार्डन है, इन सभी बिल्डिंग्स के साइड सेंटर में एक गार्डन लगा हुआ है और इसके चारों तरफ थोड़ा सा आप स्पेस छोड़ेंगे, वहाँ तक आप ये बिल्डिंग्स को ले सकते हैं। ठीक है, उससे ज़्यादा नज़दीक आपको ये बिल्डिंग नहीं लेनी है। तो ये एकदम सेंटर में मैंने गार्डन का स्पेस ले लिया है और इसके चारों तरफ थोड़ा स्पेस हम छोड़ रहे हैं। यहाँ तक ये बिल्डिंग्स इसके टच में आ सकती हैं, एकदम गार्डन के ऊपर नहीं आएगी। ठीक है, तो मैं करके दिखा रहा हूँ आपको, देखिए प्लीज़। ये सेंटर में पॉइंट है, यहीं से सारी लाइंस बनेंगी। जितनी भी लाइनें बनेगी सेंटर पॉइंट से, 1 पॉइंट पर्सपेक्टिव है तो सेंटर से ही बनेगी। सिंबॉलिक पिक्चर है ये, मैं आपको बता देता हूँ, रियलिस्टिक पिक्चर नहीं है, तो इसलिए आप इसे सिर्फ पर्सपेक्टिव व्यू से समझने की कोशिश करें। बिल्डिंग्स का एकदम टॉप है, उनकी छत के ऊपर आप वाटर टैंक्स वगैरह दिखा सकते हैं, वाटर टैंक रखे हुए हैं, ऐसा आप दिखा सकते हैं।
तो ये आपका वार्म आई व्यू है, नीचे से ऊपर की तरफ देखते हुए बिल्डिंग्स का व्यू है। ठीक है, इस तरह से आप इसे बना सकते हैं। और इसके अंदर नीचे से हम ऊपर आसमान की तरफ देख रहे हैं, स्काई की तरफ देख रहे हैं, और इसमें स्काई से नीचे की तरफ देख रहे हैं। ये बर्ड आई व्यू कहलाएगा और ये आपका वार्म आई व्यू कहलाएगा। ठीक है, इसे बना करके प्रैक्टिस कीजिएगा। ओके, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। थैंक यू।